तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चंस. ओके, सो दिस वीडियो इज गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, सो प्लीज वॉच टिल एंड. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. सो टुडेज फर्स्ट क्वेश्चन इज जुलाई 2021 द गवर्नमेंट एक्रेडिटेड हाउ मेनी एकेडमीज अक्रॉस द कंट्री अंडर खेलो इंडिया स्कीम फॉर द ट्रेनिंग ऑफ खेलो इंडिया एथलीट्स. खेलो इंडिया एथलीट्स के लिए जुलाई 2021 में गवर्नमेंट ने कितने एकेडमिक पूरे देश में बनाए हैं खेलो इंडिया स्कीम के अंडर. सो आर द ऑप्शंस 236, 243, 287, 207. So here the correct answer is option A, 236. The center has accredited a total of 236 academies across the country under Khelo India scheme for the training of Khelo India athletes. Khelo India athletes ke training ke liye center ne puri desh mein 236 academies banaye hain Khelo India scheme ke tahat. So now next question, and the next question is a first of its kind center of excellence, center for bio resources and sustainable development to be set up in the Northeast by the Ministry of Science and Technology will be located where? फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड सेंटर ऑफ एक्सेलेंस, सेंटर फॉर बायो रिसोर्सेज और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए जो कि सेटअप किया जाएगा नॉर्थ ईस्ट में मिनिस्ट्री ऑफ साइंस और टेक्नोलॉजी की तरफ से, ये कहाँ पे लोकेटेड है. सो आर द ऑप्शंस कुरुंग, कुमे, पापुम पारे, ईस्ट सियांग, अंजाव. सो हेयर द करेक्ट आंसर इज, हेयर द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी. Ministry of Science and Technology will set up a first of its kind center of excellence, center for bio resources and sustainable development in the Northeast. The location of the project is at Kimin in district of Papum Pare in Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh mein Papum Pare district mein Kimin ek jagah hai jahan pe ye location hai is project ka. So now next question, and the next question is World Health Organization WHO signed an agreement with which organization to work together to foster diversity and equity through global initiative promoting health and sport for everybody everywhere. Health और sport को हर जगह सभी लोगों के लिए और ज़्यादा बढ़ाने के लिए WHO ने किसके साथ agreement sign किया. So are the options International Paralympic Committee, World Flying Disc Federation, International Blind Sports Federation, International Association for Sports and Leisure Facilities. So here the correct answer is option A. The World Health Organization WHO and the International Paralympic Committee signed an agreement to work together to foster diversity and equity through the global initiative promoting health and sport for everybody everywhere. WHO ने किसके साथ agreement sign की है? IPC के साथ, International Paralympic Committee के साथ, जिस agreement के तहत वो दोनों साथ में काम करेंगे diversity को foster करने और equity को और पूरी दुनिया में बढ़ाने के लिए और health और sport को भी हर जगह हर लोगों तक पहुंचाने के लिए. सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइफन इन्फा डिसरप्टेड द लाइफ इन विच कंट्री. टाइफन इन्फा ने किस देश में सारी का सारा लाइफ बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय कर दिया. सो आर द ऑप्शंस नेदरलैंड्स, कनाडा, चाइना, डेनमार्क. सो आर द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी. ओके, द टाइफन इन्फा हैज मूव टू संघाई एंड कंटिन्यू टू लास्ट द सिटी आफ्टर मेकिंग लैंडफॉल एट द नियर बाय आइलैंड सिटी ऑफ ज़ाओस्तान. चाइना में ये हुआ है, टाइफन इन्फा ने संघाई पहुंचा और संघाई में इसने पूरे शहर को बर्बाद कर दिया और लैंडफॉल वगैरह हो गए. आइलैंड सिटी ज़ाओस्तान में भी ये पहुंच गया. सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, विच कंपनी अलॉन्ग विथ US मल्टीनेशनल GE जॉइंट हैंड्स विथ इंडिया साइंस एंड टेक्नोलॉजी रिसर्च बोर्ड टू कंडक्ट फंडामेंटल रिसर्च इन द एरियाज ऑफ कंपनीज इंटरेस्ट. कंपनी इंटरेस्ट के एरिया में काम करने के लिए किस कंपनी ने US मल्टीनेशनल GE के साथ हाथ मिला लिया है और SERB इंडिया के SERB के साथ. सो आर द ऑप्शंस इंटेल, ओरेकल, सिस्को एंड माइक्रोसॉफ्ट. सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए, इंटेल. US headquartered multinational GE and Intel have joined hands with Government of India's research funding agency SERB to conduct fundamental research in the areas of the company's interest. US के headquartered multinational GE और Intel ने भारत के SERB के साथ हाथ मिला लिया है ताकि वो fundamental research कर सके. So now next question, which Indian wrestler won a gold medal in the 73 kg category cadet world championship held in Budapest, Hungary. Budapest, Hungary में एक world championship हुआ था wrestling का. So इसमें किस Indian wrestler ने gold medal जीता है 73 kg category में cadet world championship में. So here are the options, Praveen Malik, Vishal Kalyanaramana, प्रिया मलिक, साक्षी हुदा. सो है द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी, प्रिया मलिक. इंडियन जूनियर रेसलर प्रिया मलिक वॉन अ गोल्ड मेडल इन द 73 kg कैटेगरी कैडेट वर्ल्ड चैंपियनशिप हेल्ड इन बुडापेस्ट हंगरी. बुडापेस्ट हंगरी में उसने जीता है प्रिया मलिक ने
So now next question. B.C. Yediyurappa resigned as the chief minister of which state? B.S. Yediyurappa ने किस स्टेट के चीफ मिनिस्टर से अपनी रिजिग्नेशन दे दी है? So the options उड़ीसा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु. So the correct answer is option B, कर्नाटक. So कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर ने रेजिग्नेशन दे दिया है B.S. येदियुरप्पा के पद से, और वो गवर्नर थे कर्नाटक के. ओके, सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. विच स्टेट गवर्नमेंट हैज अपॉइंटेड ओलंपिक सिल्वर मेडलिस्ट साइखोम मीराबाई चानू एज एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस इन द पुलिस डिपार्टमेंट? पुलिस डिपार्टमेंट में एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस किस राज्य सरकार ने ओलंपिक सिल्वर मेडलिस्ट साइखोम मीराबाई चानू को बना दिया? सो हियर आर द ऑप्शंस, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, असम, सिक्किम. So here the correct answer is option B, Manipur. The state government has decided to appoint Olympic silver medalist Saikom Mirabai Chanu as the additional superintendent police in the police department. Police departments के लिए sports में additional superintendent of police बनाया जा रहा है Mirabai Chanu को Manipur state में. So now next question, when is World Mangrove Day celebrated? दुनिया में Mangrove Day कब मनाया जाता है? So here the options, July 27, 20, July 20, July 18, July 26. So the correct answer is 26 July. हर साल 26 जुलाई को मनाया जाता है वर्ल्ड मैंग्रोव डे. ऑन 26 जुलाई ईच ईयर वर्ल्ड मैंग्रोव डे सेलिब्रेटेड इन ऑर्डर टू रेज अवेयरनेस ऑफ द इंपॉर्टेंस ऑफ मैंग्रोव्स इन अ यूनिक स्पेशल एंड वल्नरेबल इकोसिस्टम. सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. 26 जुलाई 2021 वाज विच एनिवर्सरी ऑफ कारगिल विजय दिवस? 26 जुलाई 2021 कौन सी एनिवर्सरी थी कारगिल विजय दिवस की? सो द ऑप्शन 22, 23, 25, 21. सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए, 22. 22nd एनिवर्सरी ऑफ कारगिल विजय दिवस इज बीइंग सेलिब्रेटेड अक्रॉस द कंट्री. On 26 July 2021, the nation is remembering its war heroes and paying tributes to martyrs of Kargil Vijay Divas. Kargil Vijay Divas के जो भी heroes थे जिन्होंने इस war में लड़ाई की और वो मारे गए और शहीद हो गए, वो उन सभी के लिए ये दिन मनाया जाता है. और ये 22nd एनिवर्सरी था कारगिल विजय दिवस का, जो कि 26 जुलाई 2021 को मनाया गया. सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. हु हैज ऑथर्ड द बुक टाइटल ओवर इट, हाउ टू फेस लाइफ हर्डल्स विद ग्रेट हसल एंड ग्रेस? ओवर इट, हाउ टू फेस लाइफ हर्डल विद ग्रेट हसल एंड ग्रेस, ये बुक किसने लिखा? सो ऑप्शन लोलो जॉन्स, सिडनी एम सी लफलिन, लेलरिन फ्रैंको, किम कालिकी. सो हेयर द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए. The book title over it, How to Face Life Hurdles with Grit, Hustle and Grace, authored by 3-time Olympian Lolo Jonas, has been released recently. Lolo Jonas, जो कि 3-time Olympian रह चुके हैं, इन्होंने ये book लिखा है. So now next question. Book title An Ordinary Life, A Portrait of an Indian Generation has been written by whom? Book जिसका title है An Ordinary Life, Portrait of an Indian Generation, ये किसने लिखा है? So the option सुशील चंद्रा, अचल कुमार ज्योति, सुनील अरोरा, अशोक लवासा. So the correct answer is option D. The book title An Ordinary Life, Portrait of an Indian Generation, written by Election Commissioner Ashok Lavasa, has been released recently. हाल ही में इस बुक को रिलीज किया गया, ये किसने लिखा है? अशोक लवासा ने. सो आज के लिए इतना, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. थैंक यू.